तो आज मैं अपनी दुकान पे बैठा हुआ था और ये हमारी शॉप है, हम वेल्डिंग का काम करते हैं। साथ हमारे बाइक वाली शॉप है, ये उमर बैठा हुआ मोबाइल चला रहा था, इसकी वजह वीडियो बनाई। और अभी हम चलते हैं कामरान भाई की तरफ और अभी हम कामरान भाई की तरफ पहुंच रहे हैं। आगे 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 कामरान भाई वो सामने खड़े हैं। कामरान भाई काम ये कर रहे हैं, आगे अभी अपनी कामरान शॉप भाई ओपन कर रहे हैं। से बात करें, इनसे सुबह सुबह मिलिए। काम कर रहे हैं। क्या हाल है? ठीक ठाक है। और सबसे मेरा ये कहना है कि आज गर्मी के बारे में आपका क्या कहना है? गर्मी बहुत ज़्यादा है, ज़्यादा से ज़्यादा गर्मी से बचें, अपनी सेहत का ख्याल रखें और नींबू पानी लाजमी इस्तेमाल करें। ये सेहत के लिए इन दिनों में बहुत अच्छा है। पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करें और गर्मी से जितना बचा जाता है उतना बचें, क्योंकि ये गर्मी जानलेवा साबित हो रही है। छोटे छोटे बच्चे हैं जिनके, वो भी एहतियात करें, जिनके नहीं भी हैं वो भी एहतियात करें। मगर बात करने का मकसद ये है आपको बताने का कि जितना बच सकते हैं बचें और सब्ज़ी का इस्तेमाल ज़्यादा करें। ये खाने से तंदुरुस्त और गर्मी में कमी महसूस होगी आपको। जो आप कामरान भाई को देख सकते हैं, माशाल्लाह इनकी सेहत कैसी है। माशाल्लाह हम खाते हैं सब्जियाँ और फिट फाट रहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। जो ज़्यादा सब्ज़ी खाता है वो टैट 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 रहता है।